नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं हूं डॉक्टर परमजीत और आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन। मेरे चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। आप सब जानते हैं कि हम यहाँ हेल्थ केयर के बारे में आपको बहुत सारी नई नई बातें बताते हैं और आज का जो हम टॉपिक लेकर आए हैं वो है हिचकियाँ, हिकअप्स। यस, हिकअप्स से आज नहीं तो कल हर इंसान कभी ना कभी परेशान होता है और ये बहुत कॉमन है, खास करके छोटे बच्चों में, इन्फेंट्स में, न्यूबॉर्न्स में। जो छोटे बच्चे हैं उनमें हिकअप्स कॉमन ही नहीं, नॉर्मल है। आपको परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। उनके केस में हिकअप्स बिल्कुल नॉर्मल है। और जो इवन बड़ों में हिकअप्स यूजुअली नॉर्मल होते हैं और उसमें परेशान होने की कोई बात नहीं। लेकिन हिकअप्स यूजुअली कुछ समय के बाद अपने आप चले जाएंगे, कभी कुछ मिनटों में, कभी कुछ घंटों में। लेकिन अगर आपके हिकअप्स दिनों तक रह रहे हैं, 2 दिन से ज्यादा रह रहे हैं, तो फिर आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए, अपने चेकअप कराना चाहिए, हिकअप्स का कारण ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। तो आइए देखते हैं कि हिकअप्स है क्या और क्यों होते हैं। आप क्या कर सकते हैं हिकअप्स के जब आपको हिकअप्स होते हैं। तो इस बारे में आज हम बात करेंगे। तो देखते रहिए डॉक्टर एजुकेशन। अगर आप भी हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करिए मेरा ये चैनल डॉक्टर एजुकेशन और बेल का आइकन दबाइए ताकि आप आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं। दोस्तों, हिकअप्स या हिचकियां बेसिकली तब होती हैं जब आपके लंग्स, जो फेफड़े हैं, उनके नीचे एक मसल है जो आपके फेफड़ों को पेट से अलग करती है। उस मसल का नाम है डायफ्राम। ये डायफ्राम जब अनइंटेंशनली, बिना आपकी खुद की इच्छा के विरुद्ध कॉन्ट्रैक्ट करता है, स्पाज्म करता है, तो हिकअप होता है। और ठीक उसी समय आपके जो वोकल कॉर्ड्स हैं गले में, जिनसे आप बात करते हैं, वो एकदम से बंद हो जाते हैं। और उसी समय ये बंद होने की वजह से जो हिचकी की आवाज आती है वो आती है। सो इन दोनों चीजों के एक साथ होने की वजह से अनइंटेंशनल स्पाज्म ऑफ डायफ्राम एंड क्लोजर ऑफ वोकल कॉर्ड, हिकअप्स हैपन। सो ये कब हो सकता है, क्यों हो सकता है? कई बार दोस्तों इसका कारण नहीं पता चलता, इसका कारण नहीं समझ में आता जांच के बाद भी। लेकिन जो चीजें समझ में आई है वो ये है कि इस डायफ्राम को जो नर्व जाती है दिमाग से, नर्व सप्लाई जाती है, उस नर्व के इरिटेशन की वजह से हिकअप हो सकते हैं। इस नर्व का नाम है फ्रेनिक नर्व। और इस नर्व को इरिटेशन बहुत सारे रीजन की वजह से हो सकती है। जैसे कि मान लीजिए आपके फेफड़ों के अंदर इंफेक्शन हो जाए, या फेफड़ों, लंग्स की कवरिंग जो है, प्लूरा, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाए। सो निमोनिया में आपको हो सकता है, प्लूरसी में आपको हो सकता है। पेट की अगर कोई ऑपरेशन हुई है और उस वजह से डायफ्राम को इरिटेशन हो गया तो हो सकता है। एब्डोमिनल सर्जरीज में हो सकता है। सो यहां तक कि कई ऐसे सिंपल चीजें, अगर आपने बहुत ज्यादा खाना खा लिया, पेट बहुत ज्यादा भरा है, तो डिस्टेंडेड जो पेट होता है, स्टमक जो भरा होता है, बड़ा हो जाता है, वो भी नर्व को इरिटेट कर सकता है। बहुत ज्यादा स्पाइसी या बहुत ज्यादा गर्म खाना खा लिया, बहुत ज्यादा गर्म पानी पी लिया, गर्म चीजें ले ली, कॉफी चाय बहुत ज्यादा ले ली, तो भी हिकअप्स हो सकते हैं। बहुत ज्यादा दारू पी ली, अल्कोहल ले ली, तो भी हिकअप्स हो सकते हैं। और टेम्परेचर चेंजेस, सडन अगर एकदम से आपकी बॉडी का टेम्परेचर बहुत बढ़ रहा है, बहुत कम हो रहा है, तो हिकअप्स हो सकते हैं। आप अगर ठीक से सो नहीं पा रहे, स्ट्रेस्ड हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रेस्ड हैं, एकदम से बहुत ज्यादा एक्साइट हो गए, बहुत ज्यादा खुश हो गए, सरप्राइज हो गए, तो भी हिकअप हो सकते हैं। अगर आप बहुत ज्यादा सिगरेट पीते हैं तो भी हिकअप हो सकते हैं। अगर आपने कोई डेंजरस फ्यूम्स, धुआं इनहेल कर लिया, तो हिकअप्स हो सकते हैं। यहाँ तक कि ब्रेन के अंदर कभी कुछ एबनॉर्मलिटी हो, ट्यूमर्स हो, या मान लीजिए स्ट्रोक हो, तो कभी कभी उनमें भी हिकअप्स देखे गए हैं। इसका मतलब ये नहीं जब हिकअप्स हैं तो आपको ब्रेन ट्यूमर है ऐसा नहीं है।
तो हिकअप्स नॉर्मल होते हैं, आपके लिए भी नॉर्मल है, हमारे लिए भी नॉर्मल है, कुछ देर में ठीक हो जाते हैं। अगर वो कुछ मिनटों में, कुछ घंटों में ठीक नहीं हो रहे, दिन में ठीक नहीं हो रहे, दूसरे दिन तक कंटिन्यूस है, आपको परेशान कर रहे हैं, सो नहीं पा रहे हैं, तो आप डॉक्टर से बात करिए। तो उसके लिए दवाइयां हैं और जिससे आपको रिलीफ मिल सकता है। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जो आप खुद अपने लेवल पे कर सकते हैं हिकअप्स को कंट्रोल करने के लिए। उनमें क्या है? नंबर 1, आप एक पेपर बैग के अंदर लंबी लंबी जल्दी जल्दी सांसें ले सकते हैं। हाइपर वेंटिलेट इनटू अ पेपर बैग। इससे हिकअप्स रुक सकते हैं। पानी, ठंडा पानी पीने से भी हिकअप्स देखे गए हैं कि रुक जाते हैं कई दफा। 1 चम्मच शक्कर, 1 चम्मच शुगर लेने से भी हिकअप्स रुक सकते हैं कभी कभी। और चौथी चीज जो आप कर सकते हैं कि अपना सांस रोक लीजिए, नाक और मुंह बंद करके फुलाइए, जोर से फुलाइए या सांस रोक लीजिए थोड़ी देर के लिए, जितना देर के लिए आप रोक सकते हैं। इससे भी कई दफा हिकअप्स रुक जाते हैं। सो हिकअप्स नॉर्मल है, परेशान होने की कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप परेशान हैं तो डॉक्टर से बात करिए, वो टेस्ट करेंगे, पता करेंगे क्या कोई और कारण है आपके हिकअप्स का। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, बेल का आइकन दबाइए ताकि आपको अगला वीडियो जरूर मिले। मैं हूं डॉक्टर परमजीत और आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन।